हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। मुझे पता है बहुत बेसब्री से आप लोगों ने इंतजार किया होगा इस पल का कि मेरे नए व्लॉग आने का। तो ये रहा मेरा 5वां व्लॉग और आज हम आए हैं उदयपुर में एक रिसोर्ट में और हम स्विमिंग पूल के पास हैं। अरे बहनचोद, अरे ये क्या है, ये देखिए। अरे गाइस सॉरी, ये अभद्र भाषा के लिए सॉरी, लेकिन ये इंसान छुपा बैठा था। सॉरी, मैं आता हूँ नेक्स्ट व्लॉग में।